बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं मोहम्मद इमरान यूट्यूब चैनल इमरान होंडा सर्विस खुशामदीद एक नवी वीडियो ना दुआ करना सारे दोस्त बिरा व्यूवर देखने वाले बिल्कुल ठीक हो सो तुम्हारी दुआ मैं भी बिल्कुल ठीक हाँ। चैनल की मोटरसाइकिल आ गई सारे कहाँ इनकी स्टार्टिंग बंद है, स्टार्टिंग है को ना वो तो चेक करने मजीद मेरी क्या क्या मसला है कहने ठीक मार के चेक करने फिर मुझे मतलब कहीं जान ही कौन कहीं कश भी कौन खाली तो खाली खड़े थिया जिन्हें ये होंगे ठीक से पैर रख के तले लगे ना दिए भाई को मजीद खुलेने मजीद खोल के तो देखने क्या क्या मसला है भैया याद ही वीडियो सर नाल रहा है। वीडियो बड़ी मज़ेदार थी होने वाली है, बड़ी फायदेमंद वीडियो है। सबसे पहले ना मैग्नेट खोले से मैग्नेट सेट कवर खोल के हमारी गोल टिक्की दी हाथ ना खोल खुला टिक्की नाल 10 नंबर तक आप लोग खुलेंदे पे ये बाहर आ गए इन्हें नुक्से पिया कि इनकी टाइमिंग चैन विच टूट गई है नज़र आती पई असी भी टूट गई है इन्हें खुलेने है चले भी 9 नंबर से पाने नाले ये काबले दे खुल सन जान दाम वास्ते खड़ी सिर्फ टाइमिंग जिन फसी खड़ी है बिल्कुल हेड दिखे फ्री खड़ी होंगी गरारी फ्री करके दी विच नंबर की गोटी है भाई इतनी काबले 9 नंबर दे होंगे खराब है नहीं मैगनेट वाली जो पतरी होगी खराब है थोड़ी सी चौदह नंबर वाला नट खोल के देते मैगनेट वाला थोड़ी सी बाहर आ गए ये मेरे दे सारी पतरी खराब है जरा सिस्टम है सारा खराब है ये भी नवा लग सी चौरस पे जिन्हें मैंने प्लेट वाले खोल के देते शर्ट मार के कर देनी मैंने प्लेट बाहर कचरा है पिया मोबाइल मुड़ी कोनी जी टाइमिंग करे 60 मरे को टाइमिंग चेन है इतनी लंबी दे सारे गुल्ले टूटे पन 1 12 जितने इन कोई भी सेप्टा को नहीं बचा पिया सारे 1 12 टूट गए इन गुल्ले सिर्फ सारी गलफात की वजह तो ये पुराना रोला ये सारा कचरा है पिया
चल गई फाइनली खोल के जैसे हूँ बारी आ नहीं फिटिंग की फीचर कंपनी डैमेज चैन तो रोले पे पे चंगा रिजल्ट इन कंपनी का ये सेट मुकम्मल डैमेज चैन तो रोले कट्ठे आवे बिस्मिल्लाह करके को पड़े सूँ पाड़ के फिटिंग विच कर फिटिंग का ये तरीका है पिया ये सिर्फ टुटती मोबाइल की वजह तो अगर गड्डी मोबाइल खाँदी वधी हो तो विच मजीद काशे ना हो तो टूट पैंदी है बड़ा रूला पे सूँ छोटा रूला ले इसमें पाउंड तो पहले कुछ चेक कर गए स्विच बिल्कुल सही है पिया ज़्यादा टाइट हो तो मसला बन दे रूला घस में दे उतू तू बहुत आवाज़ करना लग वेंदी करी सुराख बराबर करके रूले का काबला ले सूँ ऐसे छोटा रूला काबले पे टाइट करे छूँ ठीक है मेरे प्लेट लेने हैं समझ ले जो यार लीकिंग ना पाए कभी बगैर काश नहीं पहले बिना सील नहीं हो पर पहले भी ठीक हो जाए आवाती नहीं पे नहीं ना दो चोरस ये पेच ले सुन डैमेज चैन अरे वीडियो क्यों बनाने में सारी लंबी है भाई टी के निशान है तीनों ए टी निशान खड़े मेन पार्ट इन्होंने निशान है इन्होंने गिराए दे भी निशान है पिया को बिल्कुल बराबर ही रखना है टाइमिंग नहीं पूरी थी है फिट करने का ये तरीका है भैया बराबर है भैया त्रीए निशान बराबर आने त्रीए के काबले अगर बाद दिक्कत टुटे होंगे तो इन्हें त्रिहां के सुराख बराबर होंगे अगर टुटा है जरा काबलों के सुराख बराबर ना है टाइमिंग आउट वाल टकर खासन पिस्टन लाल बहुत नुकसान है इन्हें मोबाइल नहीं ता बस इनकी टाइमिंग चैन टूट गई है अगर टूटने बाद सिलेंडर टुटने का खतरा थी सिलेंडर टूट वजे तो मसला होंगे टाइमिंग चैन की वजह तो काफ़ी नुकसान थी
सिर्फ मोबाइल ना पावन की वजह तो गड्डी अगर रिंगा ते होवे रिंग ख़त्म हो गड्डी की धुआं मरेंदी वधी होवे मोबाइल चेंदी वधी होवे तो मोबाइल ख़त्म थी वजे तो उस तो बाद टाइम चेन दस्ती आवाज़ कर वेंदी है। नवी तो पाती खड़ी है अगर यहीं कोई मोबाइल पूरा न मिले तो ये भी आवाज़ कर वैसी क्योंकि जिसमें खुश चलनी है गुले आवाज़ कर वेंदे होने के बाद को गुले ये टुटती कदाई नहीं आती कि पहले मोटरसाइकिल की टुटी पई है। ये टुटती कदाई नहीं आती भावें जेरी फारिग थी वने आवाज़ कर वेंदी है ये टुटती नहीं आती ई वैद मोटरसाइकिल यो जिंदी पहले टुट गई है तो इंदे टेंशन रबड़ न वाले सू राड खाए तो ठीक पाई थी वैसे तो जो टाइम चेन पाऊँ राड को लाजमी चेक करना है कद राड टेंशन रबड़ ये स्प्रिंग इंदा ये 14 नंबर का नट काबला ये बिल्कुल फिट है लेने पे निकले टाइमिंग गली थाली ये गोल टिके जो समाज लेते हैं वे लीकिंग ना करे कभी स्टार्ट पहले चेक करने पर स्टार्ट मोबाइल मुड़ी को नहीं वो मजीद भी ऐसा कहने हैं बिल्कुल ये अलग दुकान बे आवाज़ कड़ी फिर आवाज़ आना करे ये चीज़ें दे कहीं वीडियो देखेंगे पेंड मिलते हैं अगली वीडियो अगर मेरी वीडियो बस अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करे सो ज़रूर दोस्तों शेयर करे सो तो यही वीडियो देखेंगे पेंड मिलते हैं अगली वीडियो अगर सारी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करे सो ज़रूर दोस्तों शेयर करे सो अल्लाह हाफ़िज़।